असलाम आलेकुम आप देख रही हैं अलेव शोबी सीक्राइट्स विवर्स आज की इस वीडियो में मैं बात करने जा रही हूँ पुपसुरत अदाकारा हुमेरा बानों के बारे में ये कौन है? इनकी फामली में कौन कौन है? मकंबल डिडेल्स आज की इस वीडियो में जानेंगे उससे पहले आप से छोड़ी सी गुदारिश है कि अगर आप मेरे चैनल अलेव शोबी सीक्रेट्स पर ने हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्स्राइब कर लें ताकि शोबीस से आने वाली तमाम अपडेट्स आपको बरवकत मिल सकें तो वीवर्स हुमेरावानो पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद से तालुक रखती है और ये 17 डिसेंबर 1971 को इस्लामाबाद में पैदा हुई इस वकत इनकी उमर 53 यर्स हो चुकी है इन्होंने अपनिंग ग्रेजुरेशन भी इस्लामाबाद से ही मुकमल करने के पाद एज़ा मॉडल और एज़ा एक्टरस इस शोबीस को जोइन किया था विवर्स यहां मैं आपको बताती चलूँ के ये अदाकारा बहुत सी पंचाबी मुवीज और ड्रामाज में काम कर चुकी है जहां इनकी एक्टिंग को बेहत पसंद भी किया जाता है इनके कुछ टॉप ड्रामाज की बात करते हैं तो ट्रामा मेरे हमदम, ट्रामा फिर वही मुहबबत, ड्रामा इश्क सहे नसीब, ट्रामा एक थी रानिया में इन्होंने एक्टिंग की है पीवर्स अब बात करते हैं इनकी फैमिली के बारे में इनकी family में ये एक non-artist family से तालुक रखती है इनके वालिद एक businessman जबके इनकी वालिदा housewife है जबके इनकी तीन बहने और ये दो भाई हैं जो के कोई भी शोपिस से तालुक नहीं रखता वीवर्स मजीद बात करते हैं इनके marital status के बारे में तो ये marital हैं इनके husband भी non-artist ही है जबके वीवर्स इनका एक ही बेटा हुआ इनसे लेकिन बात याजा इनके personal issues की वज़ा से इनकी divorce हो गई और ऐसा single parent इन्होंने अपने बेटे की परविश खुद ही की और उसके बाद इनका कहना ये भी है कि इन्हें शोबिज में काफी नाम भी बनाना था और अपने बेटे को भी पालने के लिए इन्होंने शोबिज में काम किया बात करते हैं इनकी physical अपेरंस के पारे में तो इनकी height 5.6 inch इनका hair और eye color brown जबके इनकी complexion fair है इनका favorite color black इनकी favorite destination पाकिस्तान इनकी hobby shopping करना ट्रावल करना है तो विवर्स की senior अदाकारा हुमेरा बानो आपको कैसी लगती है इनका कौन सा ट्रामा आपका favorite है कोमेंट्स में अपनी कीमती राई का इजार जरूर कीजेगा और मजीद updates के लिए मेरे चैनल अलिफ शोबी सीक्ट्स को जरूर सब्सक्राइब करने अल्ला निग्यवान